सावधान, खांसी की ये दवा आपके बच्चे के लिए मुसीबत बन सकती है। जी हाँ, राजस्थान में ऐसा कई मामले सामने आए हैं जहां सरकारी अस्पताल से मिलने वाली खांसी का सिरप डेक्साट्रोमेथार्फन हाइड्रोब्रोमाइड पीने से बच्चों की हालत बिगड़ गई हो। जयपुर की दवा निर्माता कंपनी केसन फार्मा द्वारा निर्मित इस दवा को पीने से 2 बच्चों की मौत और 10 से ज्यादा बच्चों के अस्पताल में भर्ती होने की सूचना है। इतना ही नहीं, एक बच्चे की हालत बिगड़ने पर जब उसके परिजन इसकी शिकायत लेकर डॉक्टर के पास पहुंचे तो बच्चे को दी गई दवा पीने से डॉक्टर की हालत भी बिगड़ गई, जिससे पूरे राजस्थान में हड़कंप मच गया। कफ सिरप को पीने से बच्चों के बीमार पड़ने की ज्यादा शिकायतें भरतपुर, जयपुर, बांसवाड़ा और सीकर से आई है। फिलहाल सरकार ने इस दवा की सप्लाई पर रोक लगाकर जांच के आदेश दे दिए हैं।